छोटू भाई। हाँ भाई। एक बार इस ट्रैक्टर की ओरिजिनल आवाज सुना के दिखाओ ना। ओरिजिनल साउंड? हाँ, बिना किसी मॉडिफाई के। सुनाता हूँ, ओरिजिनल तो वही है। हाँ ठीक है ना। आया मजा? हाँ मजा तो आया, लेकिन इससे डबल करके दिखाओ ना मुझे, इसमें मजा नहीं आया। हाँ छोटू भाई, हाँ भाई। ये साइलेंसर क्यों खोल रहे हो आप? इससे ही तो डबल होगी, बिना आपने ही तो बोला बिना किसी मॉडिफाई के करके दिखाओ। ये हटाते देखना आप। अच्छा, इससे होगी क्या? हाँ। चलो ठीक है।